नमस्कार शुभदा विद्यालय यूट्यूब चॅनेलमध्ये आपलं मनापासून स्वागत आज आपण इयत्ता आठवीच्या वर्गाचा हिंदी विषयाचा तास घेणार आहोत आणि या तासाला आपण हिंदीचे प्रथम सत्र संकलित मूल्यमापन एकची प्रश्नपत्रिका उत्तरासहित सोडवणार आहोत ही प्रश्नपत्रिका आपल्याला नक्कीच उपयोगी ठरणारी आहे चालू शैक्षणिक वर्षासाठी एकूण पन्नास गुणांचा आपला हा पेपर असणार आहे आणि हा सोडवण्यासाठी आपल्याला दोन तासाची वेळही दिली जाणार आहे मित्रांनो यासारख्या इतर विषयांच्याही प्रश्नपत्रिका आपल्याला हव्या असतील तर आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब करून बेल आयकॉनवर क्लिक करा म्हणजे नवीन व्हिडिओची नोटिफिकेशन आपल्यापर्यंत सहज पोहोचेल इयत्ता आठवी हिंदी प्रथम सत्र प्रश्नपत्रिका उत्तरासहित प्रश्न पहिला अ निम्न लिखित परीक्षेत पडकर सूचनाओं के अनुसार कृतीया के बघा या ठिकाणी एक परिच्छेद दिलेला आहे आणि त्या परिच्छेदवर आधारित आपल्याला काही कृती विचारलेल्या आहेत ते आपल्याला परीक्षेत वाचून सोडवायचे आहेत बघा पहिली कृती कृती पूर्ण घ्यायची दोनोने मिलकर चित्रो की प्रदर्शनी या की थी चार शहरांची नावं लिहायचे आहेत मुंबई लंडन पॅरिस आणि न्यूयॉर्क त्यानंतर दुसरा प्रश्न सूची तयार परिच्छेद में आय देशो के नाम पेरिस न्यूयॉर्क मुंबई लंदन तीन निम्नलिखित कथनको क्रमानुसार फिरसे लिखे दो अंको केले बघा या ठिकाणी चार वाक्य दिलेली आहेत आणि त्यांचा आपल्याला क्रम लावायचा आहे पाठाच्या आधारे परिच्छेदाच्या आधारे आणि तो क्रम या पद्धतीने पहिले तिसरं वाक्य आहे त्यानंतर चौथं नंतर पहिलं आणि मग दुसरं पुढचा प्रश्न कृती शब्दसंपदा ले एक निम्नलिखित शब्दोके के पर्यायवाचे शब्द लिखी बिमार रोगी इंतजार प्रतीक्षा दुसरा निम्नलिखित लिंग पहचान कर लेखी एक चिंता स्त्रीलिंग दया स्त्रीलिंग त्यानंतर भागासाठी आपल्याला अजून एक परिच्छेद दिलेला आहे तो आपण वाचायचा आहे आणि त्यावर आधारित कृती सोडवायची निम्नलिखित परिच्छेद दी गई सूचना के अनुसार कृती या रामकुमार रामकुमारजी के जीवन की घटना आहे दो घटनाएं लिखनी है 1921 और इंटर की परीक्षा उत्तीर्ण की वाक्य पूर्ण कीजिए मैंने अपनी माँ के आगे बड़ी ही श्रद्धा से स्कूल न जाने की घोषणा कर दी अगला प्रश्न कारण लिखे डॉक्टर साहब का मध्य प्रदेश से उत्तर प्रदेश के लिए प्रेरित होने का कारण क्योंकि नागपुर विश्वविद्यालय में हिंदी विषय नहीं था अगला प्रश्न निम्नलिखित शब्दों के वचन बदलकर लिखिए बात बातें कविता कविताएं नौकरी नौकरियां नुस्खा नुस्खे अगला परिच्छेद में प्रयुक्त तो उपसर्ग शब्द ढूंढकर मूल शब्द और उपसर्ग अलग करके लिखिए एक तत्पश्चात उपसर्ग तत् मूल शब्द पश्चात सर्वप्रथम उपसर्ग सर्व मूल शब्द प्रथम अगला प्रश्न प्रश्न दूसरा अ निम्नलिखित पद्यंश पढ़कर दी गई सूचनाओं के अनुसार कृतियाँ कीजिए देखिए यहाँ पर एक कविता दी गई है और इस कविता के आधार पर आपको कृति पूर्ण करनी है पहली कृति है प्रभाव तालिका पूर्ण कीजिए कवि ने इन बातों को सीख लेने को कहा रोशनी के रंग घोलना मीठी बोली के गोल रोपना अप्रिय बात बदलकर मोड़ना जरूरत पर ही मुंह खोलना दोन। निम्नलिखित विलोम शब्द लिखिए काटे फूल रोशनी अंधेरा आगे निम्नलिखित शब्दों के वचन बदलो पटाखा पटाखे जरूरत जरूरतें पद्यंक्ष की अंतिम चार पंक्तियों का भावार्थ लिखिए देखिए यहाँ लिख के दिया है वह वही भावार्थ यदि बात करते करते कोई ऐसा प्रसंग आ जाए कि किसी की बात आपको या आपकी बात दूसरों को चुभने लगे तो बात को प्यार से मोड़ पर लाना सीखो इस तरह से इसका उत्तर लिखना है प्रश्न दूसरा आ निम्नलिखित पद्यांश पढ़कर दी गई सूचना के अनुसार कृतियाँ कीजिए ऐसी वाणी बोलनी है जिससे दूसरों को शांति मिले अपना मन भी शांत हो दो शब्दों के रूप शुद्ध रूप लिखिए वाणी, वाणी मिलिया मिला तीन विधानों के सामने सही अथवा गलत लिखिए जैसा भोजन खाइए तैसा ही तन होए गलत ऐसी वाणी बोलिए मन का आप खोए सही भला जो देखन मैं चला भला न मिलिया कोई गलत जो दिल खोजा अपना मुझसा बुरा न कोई सही इस तरह से सही गलत लिख के दो अंक लाने हैं अगला प्रश्न पद्यंश की अंतिम दो पंक्तियों का सरल अर्थ लिखिए देखिए वो सरल अर्थ मैं पूरा जीवन दूसरों के अवगुण देखने में ही लगा रहा पर मुझे कोई बुरा आदमी नहीं दिखाई दिया लेकिन जब मैंने आत्मविश्लेषण किया अर्थात अपने मन में झांक कर देखा ये सरल अर्थ लिखना है आगे प्रश्न तीसरा सूचना के अनुसार कृतिया कीजिए एक समानार्थी शब्द लिखिए माता जननी देह शरीर विलोम शब्द लिखे उत्तर प्रश्न कल आज अगला प्रश्न निम्नलिखित शब्दों से कुंद तद्धित शब्द बनाइए कहना कहने वाला इंसान इंसानियत. प्रत्यय अलग करके मूल शब्द लिखो भारतीय भारत मूल शब्द और प्रत्यय स्नेहिल का मूल शब्द स्नेह और प्रत्यय इल आगे आहे भरना निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए एकटक देखना ध्यान से देखना हमने फूलों को एकटक देखा अगला प्रश्न निम्नलिखित क्रियाओं के प्रथम तथा द्वितीय प्रेरणार्थक रूप लिखिए मिलना मिलाना मिलवाना करना कराना करवाना अगला प्रश्न सूचना के अनुसार काल परिवर्तन कीजिए हम लोग दूसरों में बुराइयां ढूंढते हैं अगला निम्न शब्दों के लिंग पहचान कर लिखे बादल पुल्लिंग पुस्तक श्रीलिंग प्रश्न चौथा मित्र के जन्मदिन पर उसे बधाई देते हुए पत्र लिखे देखिए यहां पर पत्र लिख के दिया है इसी तरह से पत्र आपको लिखना है प्रिय मित्र जय सप्रेम नमस्कार तुम्हारे जन्मदिन की दावत का निमंत्रण मिला यह जानकर खुशी हुई तुम्हारे बारहवीं जन्मदिन पर बहुत बहुत बधाई मुझे एकाएक बुखार आने के कारण मैं तुम्हारे जन्मदिन पर शामिल नहीं हो सकूँगा ठीक होने पर तुम्हें मिलने जरूर आऊंगा एक बार फिर बधाई तुम्हारा मित्र प्रणव पाटिल मालिका ईमेल आई डी यहाँ पर लिखना है इस तरह से पत्र लिख के आपको छः अंक लाने हैं अगला प्रश्न है मेरा गांव और यदि संगणक होता ये दोनों में से एक निबंध आपको यहाँ पर पूरा करना है और वो यहाँ पर लिखना है अशा पद्धति ने मित्रांो आज इयत्ता इतवी प्रथम सत्र संकलित मूल्यमापना प्रश्नपत्रिका हिंदी विषयाची उत्तरासहित सोडवलेली आहे ही प्रश्नपत्रिका आपल्याला नक्कीच उपयोगी ठरणार आहे यासारख्या इतर विषयांच्या प्रश्नपत्रिका पाहण्यासाठी आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब करून बेलायकॉनवर क्लिक करा थँक्यू